मेरा पत्र है। देखकर आश्चर्य हुआ ना, पर इत्मीनान से पढ़ना। मैंने गांव छोड़ दिया है पद्मा। सोचा कि तुम्हें नहीं बताऊंगा तो तुम चिंता करोगी। फिर सोचा कि तुम्हें कैसे लिखूं, तो वैसे ही लिख रहा हूं जैसा तुमसे सीखा है। मैं अब तुम्हारे लिए नहीं रोऊंगा पद्मा। मतलब रो सकता हूं पर रोऊंगा नहीं। और ऐसा भी तो नहीं है ना कि मेरे आंसू तुम्हें पिघला देंगे। मतलब मैंने कोशिश तो की ना तुम्हें इनमें डुबोने की, मेरे प्रेम में डुबोने की। पर मैं बार बार भूल जाता था कि तुम तो तैरना जानती हो, तुम क्यों डूबोगी। हम सब तैरना जानते हैं पद्मा, पर हम वहीं डूबते हैं जहां हम डूबना चाहते हैं। और तुम मेरे साथ क्यों डूबोगी। मुझ में इतनी गहराई कहाँ है। तुम हमेशा ऊपर ही रही पद्मा। तुमने कभी अंदर आकर देखा ही नहीं। हम दोनों ने साथ मिलकर गोते लगाए, एक दूसरे का सहारा लेकर। बस बात ये रह गई कि मैं ऊपर आना ही भूल गया। तुम्हें याद है पद्मा, जब तुम उठकर जाती थी और मैं तुम्हारे तकिए पर सर रखे लेटा रहता था, तब उस पल उस समय मुझे लगता था कि शायद शायद सब कुछ बच जाएगा। पर फिर सुबह हो जाती, हम दोनों में से कोई कुछ कर देता, कोई भूल हो जाती, अंदर ही अंदर कुछ रह जाता, कोई गलती हो जाती। फर्क बस इतना होता कि तुम अपनी मर्जी से गलती करती और मुझे अपनी छोटी मोटी गलतियां सौंप देती, और मैं वही गलतियां दोहराता रहता जो तुम मुझे करने देती। शायद तुम्हें लग रहा होगा कि मैं तुमसे शिकायत कर रहा हूँ। तो तुम है ना, कभी अपने बाल सूंघ कर देखना, जब तुम हफ्तों तक अपने आलस के कारण उन्हें धोती नहीं हो तब। खैर, कोई मजाक भी कितना कर सकता है। पर एक बात है पद्मा, कि तुम्हारा और मेरा तालमेल एकदम ठीक था। हम दोनों ने मिलकर नदियां पहाड़ सब देखे। फिर हम दोनों इतने दूर कैसे रह गए। मतलब तुम्हारा और मेरा प्रेम तभी तक था जब तक हम बाहर थे, भीड़ में थे। घर आते अकेले में थकान होने लगती। मतलब मतलब मैं कुछ और कर सकता था क्या। मतलब तुम्हें और प्रेम करता तो सब कुछ बच जाता था। मेरा और तुम्हारा दोनों का प्रेम मैं अकेला निभा रहा था, है ना। मैं कितनी देर परछाई का पीछा करता रहा, ये सोचकर कि वो तुम्हारी परछाई है। पर मैं भूल गया कि तुम तो सूरज हो, और वो परछाई मेरी है, खुद की। तुम ऐसे ही चमकते रहना। मैं दूर से ही तुम्हारी ऊर्जा को निहार लूंगा। और प्रेम प्रेम तो हमेशा रहेगा, यहीं ऐसे ही, तुम्हारा अपना।